अल्लाम नाज़रीन इतने हसन मनाजिर देख कर किसका दिल चाहेगा कि वो घर वापस जाए जब तक ये निगाहों में बसे रहें बस बसे रहें एक एक फूल में कुदरत की कैसी सनाई है गौर कीजिए जब मैं देखती हूँ ना ऐसे हसीन मनाजिर ऐसे हसीन फूल, तो यकीन कीजिए मैं सोचती हूँ इस जिसम जमाल का मालिक मेरा परवर दिगार वो खुद कितना हसीन होगा जिसने ये हसीन दुनिया बनाई वो खुद कितना हसीन होगा اللهم صل على محمد و آل محمد हरे दर है तो हमने भी देखे कितने रंग हैं बारिश हो रही है हल्की हल्की अभी तेज़ हो रही थी तो मैं एक जगह खड़ी हो गई मैंने कहा देखिए फिर मैंने इंतज़ार किया बारिश होने का ये लोकल बसें हैं जो बसें चलती हैं तो वो दो मिला दी, दी। जाती हैं है कोई दुनिया में ऐसा ऐसी हस्ती जो ज़मीन से उगाए ऐसी खूबसूरत खूबसूरत मखलूक चलिए अपने इस प्यारे से सफ़र के छोटे से सफ़र के दौरान आपको अपनी ज़िंदगी का एक यादगार वाक़ सुनाऊँ। तो शायद पहले भी सुना चुकी हूँ लेकिन इस बार दिल चाह गया रिपीट कर लो जब माशाल्लाह बच्चे भी बरसरे रोज़गार हो गए मेरा ट्यूशन सेंटर तो चल ही रहा था बरसा बरस से तो मैंने एक दिन अपने शोहर से कहा कि अनवार साहब उनका नाम अनवार हुसैन रिजवी था मैं उनको अनवार साहब कहती थी मैंने कहा अनवार साहब अब मेरा दिल चाहता है कि मैं इल्म मारफत पे तोजा दूँ तो अब मैं हासिल करना चाहती हूँ इल मारफ़त और अब मैं ट्यूशन नहीं पढ़ाऊँगी उन्होंने बड़ी सहूलत से कहा कि मैंने तुमसे पहले भी कभी नहीं कहा कि तुम पढ़ाओ तुमने जो भी किया अपनी मर्ज़ी से किया तो अब तुम अगर नहीं चाह रही तो ना पढ़ाओ तो मैंने कहा ठीक है बच्चों की छुट्टियां हो गई हैं और सब बच्चे माशाल्लाह ट्यूशन वाले बच्चे अच्छे तरीके से पास हो गए हैं तो बात ख़त्म हो गई अभी ये इस बात को दो तीन दिन ही हुए थे जब मैंने कराची यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर ली थी मेरा एम फिल का इरादा था तो वो मैं चली जाती थी फिर यूनिवर्सिटी जब मैं यूनिवर्सिटी से तैयारी के लिए यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी अभी क्लासेस का तो वो था नहीं क्योंकि प्रोसेस में था मेरा एडमिशन लेकिन मेरी किस्मत में नहीं था तमाम तैयारी मुकम्मल हो गई और जिस दिन मुझे फ़ाइल सबमिट करनी थी वही जिसे कहते हैं अब तो साहब कात हो गई ये परवरदिगार आलम को तो जितना मंजूर था उतना मुझे उस दरस गाह तौफीक दी बैठने की और क्योंकि मेरा दिल इतना कुढ़ता था और मैं कहती थी कि मैं इस काबिल नहीं होंगी कि अल्लाह ताला ने मुझे दरस इस दरस गाह का तो वो करने दिया तालीम का अपना एक वो होता है ग्रेस होता है एक विकार होता है तो मेरा दिल चाहता था तो so, फिर ये हुआ कि हाँ बात हो रही थी ट्यूशन पढ़ाने की मैं नहीं पढ़ाऊँगी तो अनवर साहब जब मैं आई यूनिवर्सिटी से एक दिन तो कहने लगे कि एक लड़की आई थी अपने बच्चे लेकर और वो तुमसे मिलना चाह रही है मैंने कहा अच्छा तो अभी हम लोग बातें कर रहे थे कहने लगे कि वो मैंने बताया कि तुम गई हुई हो यूनिवर्सिटी और तीन बजे आओगी अभी हम लोग ये बातें कर ही रहे थे कि तीन बज गए थे वो लड़की आ गई अपने तीन बच्चे लेकर और उसने मैं उसे लेकर ड्राइंग रूम में आ गई मैंने उससे बड़े सहु, बड़ी सहूलत से कहा कि बेटा इस गली में एक लड़की है यूनिवर्सिटी की वो पढ़ाती है और एक तलब इल्म है एन यूनिवर्सिटी का वो भी पढ़ाता है वो लड़की कहने लगी कि आंटी हम इस महल में नए आए हैं और मेरे शोहर ने कहा है कि हमारी बच्ची सियानी है हमें एक मोतबर टीचर चाहिए और वो इस मकसद के लिए मस्जिद गए थे और उन्होंने मस्जिद में ये बाकायदा माइक पे ऐलान किया कि उनको टीचर की ज़रूरत है बच्चों के लिए तो लोगों ने उन्हें बताया मेरे लिए बताया कि उन्होंने कहा कि जब कई लोगों ने आपका वो किया गवाही दी कि आप एक अच्छी टीचर हैं मोतबर टीचर हैं तो मैं लेकर आई हूँ अपने बच्चे आपके पास हेलो तो मैंने कहा कि अच्छा आ, लेकिन अब मेरा दिल नहीं चाह रहा है पढ़ाने का मैं कुछ मैंने उससे बहाना किया ना तो उसकी आँखों में आँसू आ गए मैंने कहा था कि वह लड़की भी मोतबर है वह लड़का भी मोतबर है तो यकीन कीजिए उसकी आँखों में मोटे मोटे आँसू आ गए और जब मैंने उसकी आँखों में आँसू देखे ना तो मेरे दिल पर एक तो अजीब कैफियत तारी हुई मैंने कहा अपने दिल में सोचा उसी लम्हे कि ये तो खुदा की नाराज़गी की बात हो जाएगी कि जब मेरा अपना दिल चाहा तो मैंने खुदा की मखलूक को पढ़ाया आज जब कोई सवाल ही बन के मेरे पास आया है तो मैं कह रही हूँ कि मुझे नहीं पढ़ाना है। बस फिर मेरे दिल पे जो चोट लगी मैंने उसी वक्त उस बच्ची से कहा अच्छा बेटा तुम ऐसा करो कल से चार बजे बच्चों को लेके आ जाना फिर र दोबारा मुझे अपना फ़ैसला बदलना पड़ा दोबारा से टीफिंग सेंटर शुरू करना पड़ा और अल्हम्दुलिल्लाह, मैं कनाडा भी आई हूँ तो बच्चों को पढ़ाती हुई आई हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, ये खुदा ने मुझे एक एजाज़ अदा किया था मैं उसकी शुक्रगुज़ार हूँ कि उसने मुझे तौफीक अदा की कि मैं उसकी खिदमत कर सकूँ उस बच्ची के बच्चों को पढ़ा सकूँ बस यही एक मेरी ज़िंदगी का एक बड़ा प्यारा यादगार वाक़ है ये